कबूतर और तोता ने मिलकर एक जाम का पौधा लगाया। पहले दिन कबूतर ने उसे पानी दिया, अगले दिन तोते ने। दोनों रोज बारी बारी से पौधे की देखभाल करते रहे। धीरे धीरे पौधा बड़ा होकर हरा भरा पेड़ बन गया। फिर उस पर मीठे जामुन लगे। दोनों बहुत खुश हुए और बोले, ये पेड़ हमारी दोस्ती की निशानी है। अब रोज कबूतर और तोता उस पेड़ की छांव में बैठकर जामुन खाते हैं और गुनगुनाते हैं, मिलजुल कर किया काम तो